मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो भी गाइस सुबह के 5 बज रहे हैं। फिलहाल मैं उठ गया हूँ बिकॉज आज हम जा रहे हैं अपनी पहली सुपर कार लेने के लिए दिल्ली। जी हाँ गाइस, हमने सुपर कार फाइनल कर ली है, वो हम लेने के लिए जा रहे हैं आज दिल्ली। मैं और बोई भैया हम जाएंगे टैक्सी से सीधा दिल्ली, और फिर हम आज जो भी होगा उसका पेमेंट वगैरह जो भी फॉर्मेलिटी करनी होगी वो करेंगे आज पूरी। हम लेंगे डिलीवरी और फिर आएंगे सीधा हल्द्वानी चला के। मैं और बोई भैया, सिर्फ मैं और बोई भैया जा रहे हैं, बाकी पूरी फैमिली को फिर यहाँ के दिखाऊंगा मैं। तो काफी एक्साइटमेंट हो रही है बिकॉज पहली सुपर कार है, तो देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस रहता है डिलीवरी का। तो चलो पहले में जल्दी करने का फाइनली टाइम आ चुका है। Thank you so much. Thank you so much.